ये धुआं धुआं सा रहने दो, मैं हूँ आशिक तुम्हारा, मुझे दिल की बात कहने दो। अब आशिकी की उम्र तो नहीं रही थी, इश्क के ज़ख्म तो भर नहीं सकते थे, मगर यह है कि पेट को भरना बड़ा ज़रूरी था। और पेट को भरने के लिए आज हम अंदर ठरक जागी थी बीफ बर्गर की। तो बीफ बर्गर हो और हम पहुंच गए इस पॉइंट के ऊपर। इस लोकेशन को आप गेस करेंगे कमेंट्स के अंदर। बड़े ज़बरदस्त तरीके से बीफ की पैटीज़ को और चिकन फिलेट्स को जो है ना ग्रिल किया जा रहा था, साथ सैलड काट रहे थे। बस एक छोटा सा शॉट लेके हम आगे। यकीन खाने अच्छा खाना मज़ीद अच्छा होता है जब आपके पुराने और मुखलिस दोस्त साथ हों। ये ज़बरदस्त किस्म के जी बीफ स्मैश बर्गर्स आ गए थे, ज़बरदस्त किस्म की इन्होंने प्रेजेंटेशन की थी। दिस इज़ जस्ट लाइक इस्लामाबाद फूड स्ट्रीट। और हमने इनके दोनों टेस्ट ट्राई किए, चिकन भी और बीफ भी। चिकन बर्गर भी आ गया और बीफ बर्गर भी आ गया। ज़बरदस्त तरीके की प्रेजेंटेशन है और आवाम बैठी हुई है। और मैं इंतज़ार कर रहा था अपने स्टेक का, और स्टेक भी आ गया। स्टेक का जो एक्सपेक्टेशन थी उस एक्सपेक्टेशन लेवल के ऊपर तो नहीं है हमें लेके जा सके, मगर टू मच बेटर। अगर मैं इसको टेस्ट की और प्रेजेंटेशन की और क्वांटिटी के हिसाब से अगर इसको मैं रेटिंग दूँ तो आप कह सकते हैं 10 आउट ऑफ 9। दैट वाज वेरी गुड। और इसके अंदर जो इन्होंने वेजिस और जो पास्ता था बड़ा ज़बरदस्त था। वेजिस मुझे बहुत पसंद आई और उसको मैंने दोबारा से रीलोड करवाया। और इसके साथ जो क्रीमी सॉस थी ना वो समहाउ थोड़ी सी ज़रा मुझे इतनी पसंद नहीं आई। मगर ओवरऑल अगर स्टेक को आप नंबर दें तो स्टेक की क्वांटिटी, उसका टेस्ट और उसका जो ग्रिल था बहुत ही आउट क्लास था। बड़ा मज़ा आया जी। और सब दोस्त मिल के लोकेशन को गाइड करें। और यकीन जाने हर तरह का अल्लाह ताला का रिज़्क़ खाना चाहिए। इंसान की तख्लीक है, इंसान की क्रिएटिविटी है कि वो अल्लाह ताला की दी हुई चीज़ों को डिफरेंट तरीके से बनाता है, पकाता है, खाता है। आप खाएं, दोस्तों यारों के साथ बैठ के एंजॉय करें। हमें तो बड़ा मज़ा आया। अब आप देखें सराउंडिंग को देख के ओवरऑल लोकेशन का आइडिया होगा। और जिसको लोकेशन का आइडिया हो गया वो मुझे लोकेशन टैग करे, आपको लेके जाते हैं।